बिसम ला रही रबिश राहली सदरी व यसरली अमरी वाहानी याफ़ु कौली सल्ला हबीब ही मुहमदुम व आलि वसलम असलकम अहबाब वफ़ा उम्मीद करता हूँ आप तमाम खैरियत आफियत से होंगे और अल्लाह सुबाना की कीबतों को समेट रहे होंगे आज का हमारा मौजू है कि असल फ़क़ीर की पहचान क्या है किस तरीके से एक असल फ़कीर को पहचाना जाए ताकि उसकी सहबत को अपना कर अल्लाह का क़ुर्ब हासिल कर लिया जाए तो इन वीडियो में सदना अलीजा शेर खुदा रजी अल्लाह तहों की महफिल खास बार खास से आप पर यह खोला जाएगा तो अब हम अपने इस मौजू का आगाज करते हैं क्योंकि हर मुतलाश रूह के लिए ज़रूरी होता है कि वो किसी कामिल फकीर तक पहुँचे जो ख़ुद अल्लाह की ज़ात में फना बका हो ताकि वो उसका हाथ पकड़ कर उसको अल्लाह के कुर्ब तक ले जाए तो आज के दौर में देखा जाए तो दो तरह के लोग ज़्यादातर नज़र आते हैं क्योंकि हर शख़्स ही फ़कीर होने का दावा कर रहा है और मैं कुछ थोड़ी सी गुजारिश अपने मुतल भी आप लोगों को करना चाहूँगा आप हमारी वीडियोस देखते हैं तो शायद आप हमारे बारे में गुमान करते होंगे कि हम कोई पीर या फकीर हैं तो ऐसी कोई बात नहीं हम एक खताकार से इंसान हैं बस ये सिर्फ़ आप लोगों का फहम रोशन करने के लिए और आपको आगाही देने के लिए ये काम किया जाता है ये वीडियोज़ आप तक पहुँचाई जाती हैं लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम फ़कीरों से वाबस्ता ज़रूर हैं हमारे शेख व हादी जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह एक कामिल फ़कीर हैं जिनकी सोबत में हम अभी सफ़र कर रहे हैं हम अभी सफ़र में हम कोई कामिल नहीं हम बहुत खताकार और नाकिस हैं तो आपको अब हम इस वीडियो में आगे बताना चाहेंगे कि आज के दौर के अंदर जैसे बहुत सारे लोग फ़कीर होने का दावा करते हैं लेकिन उनकी सोबत में क्या चीज़ होती है सुनिएगा दौर हाजिर के अंदर जो फकीर होने का दावा करते हैं उनकी तीन अकसाम हैं ऐसे फ़करा को आप रबानी भी कहते हैं लेकिन उनकी तीन अकसाम हैं उनमें से दो ऐसे हैं जो फ़कत उस चीज़ के दावेदार हैं फकीर होने के मामाय रब्बानी होने के फ़कत दावेदार हैं असल किस्म तीसरी है जो इन ताला आगे आपके साथ बयान की जाएगी तो सबसे पहले हम अपनी पहली किस्म की तरफ चलते हैं ऐसे ऐसे उल्मा, रब्बानी जो लोगों को फ़कत खौफ इलाही सुनाते हैं वो वाज़ नसीहत करेंगे मगर खौफ इलाही सुना सुना कर लोगों को अल्लाह के अजाब से डराएंगे मगर लोगों को अल्लाह सुबहाना ताला की रहमत का बताकर तसल्ली नहीं देंगे फ़कत खौफ इलाही के सुनाने से नफ्स और शैतान उस शख़्स पर गलबा पा लेगा जो गुनागार होगा और उसको अल्लाह की रहमत से मायूस कर देगा और ये इंसान सोचने पे मजबूर हो जाएगा कि भाई मेरी तो कोई माफ़ी नहीं है मैंने तो इतने गुनाह कर लिए कि अब मैं अल्लाह सुबहाना तला के अजाब का मरकज़ हूँ नफ्स व शैतान उसको वसवसा डालेंगे कि तुम कभी भी अल्लाह सुबहाना ताल के मुकर्रबीन और नेक लोगों में शामिल नहीं हो सकते लिहाजा ऐसा शख्स कभी भी अल्लाह सुबहाना ताल की मोहब्बत में गिरफ़्तार नहीं हो सकता अबू अली दका रहा फरमाते हैं कि तोबा की तीन अकसाम हैं जिसमें से इब्तदाई मकाम जिसको तौबा की किस्म है उसको तौबा कहते हैं अब ये जो किस्म जो इस तरह के लोग होते हैं जो अल्लाह के अताब से डर कर अल्लाह के खौफ और अजाब से डर कर तौबा करते हैं ऐसे लोग तौबा की पहली किस्म तक पहुँचते हैं लेकिन वो अगर अल्लाह के डर की वजह से अल्लाह के अताब की वजह से गुनाह छोड़ भी देंगे या अल्लाह की नाफरमानियाँ छोड़ भी देंगे मगर वो सब कुछ वक्ती होगा जब दोबारा से नफ्स और शैतान गुनाहों को और बुराइयों को रंगीन करके उनके सामने लाएंगे क्योंकि वो असल में अल्लाह की मोहब्बत से खाली होंगे अल्लाह की मोहब्बत उनके दिलों में नहीं होगी तो वो दोबारा सी गुनाहों के दलदल में फँस जाएंगे और नफ्स और शैतान जब उनसे गुनाह करा लेगा तो फिर उनके ऊपर इतनी ज्यादा मायूसी डालेगा कि वो फिर कभी भी दोबारा नेकी की राह की तरफ नहीं आ सकेंगे अब हम बात करते हैं ऐसे उलमाय रब्बानी होने के दावेदार के दूसरी किस्म की ये कौन लोग होते हैं ये ऐसे लोग होते हैं जो फ़कत रह प्रचार करने वाले होते हैं ऐसे ये ऐसे कराम होते हैं जो अपनी वाजो नसीहत में फ़कत रहमत का प्रचार करते हैं और जो लोग गुनाहों में मुलविस होते हैं उन लोगों को मज़ीद गुनाहों और गलत कार्यों पर दलेर कर देते हैं क्योंकि नफ्स को खौफ और रिजा के दरमियान रखने से ही मंजिल की तरफ कदम बढ़ाया जा सकता है अगर आप किसी को कह देंगे कि अगर फ़कत अल्लाह के खौफ से तुम्हारा एक आंसू निकल गया तो दोजख तुम पर हराम है और तुम अल्लाह के बहुत में चले गए हो तो हो सकता है नफ्स उसको इसी हिजाब में घेर ले और उसके दिल की की नरमी वजह से अल्लाह का इश्क उसमें आया हो और उसको कुछ कैफियत नसीब हुई हो मगर उसके बाद वो लोगों के साथ ज्यादियों पर दलेर हो जाए लोगों के हकूक मारे हकूक लिबात का जरा भी ख्याल न रखे क्योंकि आपने तो उसको बता दिया कि तुमने तो अल्लाह की याद में आंसू बहाया, लिहाजा तुम पर अल्लाह सुबाना तला की रहमत ही रहमत है या इस तरह कुछ और लोग भी हैं जो कि किसी न किसी सिलसिला में मुरीद होते हैं तो उनको कह दिया जाता है कि बस अब तुम कामिलीन के साथ लग गए हो तुम्हारे तो बेड़े पार ही पार है लिहाजा तुम अब नेकी भलाई करो या ना करो बस तुम अल्लाह वालों से जुड़ गए हो लिहाजा तुम्हें हकूक लिबाद और हकूकुल्ला की परवाह करने की कोई जरूरत नहीं अफसोस सद अफसोस ऐसे लोग लोगों को गुमराही में मुब्तला कर रहे हैं मैं आपको इसकी छोटी सी मिसाल देना चाहूँगा जैसे सिलसिला आलिया कादरिया जो कि सैदना महबूब सुबहानी शेख अब्दुलकादिर जेलानी दस्तगिर रजी अनहों से मनसूब है इसमें अक्सर नाकिस शेख जो होते हैं वो लोगों को कसीदौिया का हवाला देकर कहते हैं कि सैदना हौस आजम ने तो कहा कि जो हमसे जुड़ गया बस उसको अमल की ज़रूरत नहीं क्यों सैदना गौस पाक ने कसीदौसिया में कहा कि मेरे मुरीद को किसी तरह का गम नहीं करना चाहिए मगर इन नाकिस किस शयूख को नाकिस लोगों को इस बात का इल्म ही नहीं होता कि कसीदौिया सैदना गौस पाक ने हालत शक्कर में लिखा अब जिसको खुद हालत सुकर का पता ही नहीं तो वो तो लोगों में ऐसे ही प्रचार करेगा वो तो अपने मुरीदों को भी वैसे ही प्रचार करेगा और उन्हें कहेगा कि अब तुम्हें अमल की जरूरत नहीं और तो और कुछ लोग तो ऐसे भी हैं जो सदना गौस पाक की कुछ ऐसी बातों को लेकर लोगों को ज़ाहरी इबादत से ही मुनकर कर देते हैं लेकिन वो सदना हौस पा की हालत सहव यानी कि हकीकत के अंदर जो आपने बातें की हैं अच्छा मैं थोड़ा सा यहाँ पे आपको हालत सुकर और हालत सहव का बता देना चाहता हूँ हालत सुकर मस्ती होती है इंसान के ऊपर ऐसी कैफियात होती हैं कि इंसान अल्लाह की मोहब्बत में बहुत ज़्यादा गुम होता है उस वक्त उसको किसी तरह की अपनी हकीकत की ज़रूरत नहीं होती वो अल्लाह के कुर्ब और मोहब्बत में इतना डूबा होता है कि वो एक बड़ी खुशी के अंदर होता है तो उसमें जो बात वो कर देता है अब वो बात मस्ती में होती है वो अल्लाह की इंतहाई मोहब्बत और जिस तरीके से वारफ्तगी के अंदर होती है उसकी कोई अथेंटिसिटी नहीं होती लेकिन जो बात हालत सैब हालत सैब होती है हकीकत जब इंसान हकीकत के अंदर ख़ुद हकीकत के अंदर होता है और बड़ा ही हकीकत पसंदाना होता है उस वक्त वो बड़े होशो हवास में होता है उस वक्त जो वो बात करता है उसकी वर्त होती है अब सही दिना हौस पाक का ये कॉल कोई नहीं बताता आप फरमाते हैं मैं अपने आप को चालाक और होशियार उस वक्त समझूंगा जब मैं कबर के दहाने अपना ईमान और इश्क सलामत लेकर जाऊंगा जिंदगी बाकी है तो खतरा बाकी है सईदना हौस पाक ने अपनी सारी जिंदगी हजूर नबी करीम सलम की पैरवी में गुजार दी चाहे अब कोई सैदना सुल्तान और आरफीन का हवाला दे चाहे कोई सैदना हौस पाक का हवाला दे चाहे कोई सदना बाइजामी का हवाला दे भाई हमने जिनकी तलीमत पर अमल करना है वो हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है क्योंकि ये तमाम बुजुर्ग उन्हीं के फैज़ान याफ्त हैं आपकी मजलिस से ही इन्होंने मार्फत लाही पी है कहीं और से नहीं पी लिहाजा इन्होंने अपनी तालीमत में फ़कत हज़ूर की तालीमत का ही प्रचार किया है और सफिया क़राम फरमाते हैं जहाँ हालत शुक्र की इंतहा होती है वहाँ से हालत सैब की इब्तदा होती है लिहाजा शुक्र की तशहर तो तुम लोग करते हो मगर हालत सैब के अंदर जो उन्होंने तालीमात दी उनकी तशहर क्यों नहीं करते फरमाते हैं कि ऐसे जो फकत रहमत का प्रचार करते हैं उनकी सोबत में जो शख्स तोबा कर भी ले उसकी तोबा असल हकीकी तोबा नहीं होती उसको तोबा अनाबा कहा जाता है उसमें भी उस शख्स के अल्लाह के हजूर से पलट आने का बहुत ज्यादा चांस होता है तो हम चलते हैं अपनी आखिरी और असल किस्म की तरफ ऐसे खालिस उलमाए रब्बानी जो कि वाकई फ़कीर कहलाने के लायक होते हैं तो सबसे पहले हम सैदना अहलीज़ा शेर खुदा रजी अल्लाह ताली अनहों की बारगाह में चलते हैं और आपसे ये पूछते हैं कि हजूर हमें ये बताइए कि असल फ़कीर कौन होता है सैदना अहली उलमतज़ा शेर खुदा रजी अल्लाह तनो फरमाते हैं सुनो कामिल फ़कीर वो है जो लोगों को रहमत से मायूस न करे अल्लाह के आजाब से बेखौफ ना होने दे उसकी नाफरमानी पर रुखसत न दे और कुरान करीम को छोड़कर किसी और चीज़ में रगबत न करे सुबहानल्लाइना अहली शेर खुदा रजी अल्लाह कितने खूबसूरत अंदाज में असल फकीर के राज को आश्कार कर दिया असल फ़कीर वो होता है जो अपने मुरीदैन और मुखल को खौफ और रजा के दरमियान में रखता है जब देखता है कि जो उससे जुड़े हैं या जो उसके करीब हैं वो अपनी राह से दूर हो रहे हैं तो उनको अल्लाह सुबहाना तला के जलाली फैज से डरा कर राह रास पे लाता है और मायूस भी नहीं करता साथ ही साथ उसके मुकाबल रहमत लाई का बताकर लोगों के दिलों में डर के साथ मोहब्बत की शमा को भी रोशन कर देता है लिहाजा वो लोगों को मोहब्बत और इश्क के जाम पिलाता है और लोगों को अल्लाह सुबाना ताला की मोहब्बत पर उभारता है असल फ़कीर का मिशन ये होता है कि लोग गुनाहों की राह से इसलिए दूर हो जाएं कि इनको एहसास हो कि अल्लाह सुबहाना ताला की हमारे साथ जो इश्क मोहब्बत का मामला है उसमें कमी आ जाएगी और लोग नेकी और भलाई की राह को इसलिए अपना लें इस एहसास के साथ अपना लें कि मेरी नेकी और भलाई मुझे अल्लाह सुबाना तला की ज़ात के मज़ीद करीब कर देगी अल-गर्ज फकीर का मकसद लोगों की नज़र को अल्लाह सुबाना तला की ज़ात पर ही मरकूज़ करना होता है वो ये चाहता है कि लोग फकत जो भी अमल करें खाल अल्लाह के लिए करें अबू अली दका रहा फरमाते हैं कि ऐसा शख्स जो किसी ऐसे फ़कीर की सोबत तक जा पहुँचा जो कि असल फकीर है उसको जो तोबा नसीब होती है उसको उबा कहते हैं और इसकी तोबा फकत अल्लाह की मोहब्बत में होती है वो एक बुजुर्ग थे तो वो कहीं से गुजर रहे थे वहाँ एक दूसरे बुजुर्ग लोगों को अल्लाह के अताब का सुनाकर डरा कर, कर तोबा कराने की कोशिश कर रहे थे तो उन्होंने वहाँ पर बड़ा खूबसूरत जुमला फरमाया अपने फरमाया ये जो तुम इतनी अजाब की बातें और हकायतें सुना रहे हो ये फकत ऐसी कोई बात नहीं है उस दिन तो अल्लाह फकत यही बात पूछेगा कह मेरे बंदे मैंने तो तुझसे बहुत मोहब्बत की तूने मुझसे क्या मोहब्बत की तूने क्या किया तूने मेरे लिए क्या किया तू दुनिया में कहाँ घुम रहा असल फ़कीर खुद साहिब किरदार होता है जो खुद अमल को अपनी ज़ात पर लागू किए होता है लिहाजा उसकी बात में तासीर होती है और उसकी जात में भी तासीर होती है वो कोई भी बात न भी करे तो भी उसकी ज़ात की खुशबू से लोगों के कलूब अजहान मुनवर होते हैं अल्लाह सुबहाना ताला हमें अमल की तौफीक अनायत फरमाए अफसोस के ऐसे फुकरा आज के दौर के अंदर नायाब हो गए हैं और उनके साथ जुड़ने वाले भी नायाब हो गए हैं उसकी क्या वजह है क्यों क्योंकि ऐसे फुकरा ख़ुद भी अपने नफ्स के ऊपर पाँव रखे हुए होते हैं और अपने साथ जुड़ने वालों को भी अपने नफ्स के ऊपर पाँव रखने की तलकिन करते हैं लिहाजा बहुत कम लोग ही ऐसे फकरार से जुड़कर उनके साथ इस तकाम से ठहर पाते हैं क्योंकि अक्सर लोग खुद की असलाह नहीं बल्कि कशव कराम के तालेब होते हैं वो चाहते हैं कि हम पे कोई दूसरी दुनियाओं की हकीकत खुले हम पे कोई फरिश्तों के आलमीन खुल जाएँ और हम पे कोई ऐसे मामलत खुल जाएँ मगर एक अच्छा इंसान और माशरे की असलाह करने वाला इंसान कोई नहीं बनना चाहता लेकिन जो असल फ़कीर होता है वो ख़ुद भी कुरान से जुड़ा होता है और दूसरों को भी कुरान की तालीम देता है अल्लाह के फरमान अल्लाह की तालीमत हजूर की तालीमत की तालीम देता है लजा ऐसे खालिस लोगों के साथ लोग ज़्यादा देर ठहर नहीं पाते अगर आप भी किसी ऐसे फ़कीर की सोबत की तलाश में हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये हकीर बहुत खताकार है मगर ऐसे कामिलीन और ऐसे असल फ़कीरों के साथ जुड़ा ज़रूर है अगर आप भी किसी ऐसे फ़कीर के मतलाशी हैं तो ज़रूर आप हमारे साथ रता कर सकते हैं हमारा रबता नंबर भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा और इसमें हम अपने ग्रुप का वो लिंक भी दे देंगे जिसके अंदर आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं आपको हमारी इस तरह की वीडियोज़ और पैगाम इन शाह तिलते रहेंगे अल्लाह सुबहाना ताल आपको और मुझे असल फ़कीर की सोबत के अंदर रहने की तोफ़ी इनायत फरमाए और अगर हम जुड़े हैं तो उनके साथ इस से जुड़े रहने की तोफ़ी दे और हमें खुद को ये कोशिश करने की तोफ़ी दे कि हम भी ऐसे खालस और अच्छे इंसान बन जाएं जो लोगों की असलाह कर सकें जजाक अस्सलाम अमैलैक्